सांस की दिक्कत को नजरअंदाज करना खतरनाक हो सकता है। इससे छाती में अकड़न, सांस फूलने जैसी समस्याएं हो सकती हैं। अक्सर लोग इसे गले की समस्या मानते हैं, लेकिन इसके पीछे कई गंभीर कारण भी हो सकते हैं। ऐसे में डॉक्टर से परामर्श लेना जरूरी है। सांस की तकलीफ के कई कारण हो सकते हैं। बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शन, गले में फोड़ा या टॉन्सिल्स, अस्थमा, धुएं में सांस लेना, सिस्टिक फाइब्रोसिस। सांस की समस्या से बचने के लिए आपको धूम्रपान से दूर रहना चाहिए, प्रदूषित जगहों से बचना चाहिए और एलर्जी वाले पदार्थों से दूरी बनानी चाहिए। भोजन को आराम से खाएं और किसी भी विषाक्त पदार्थ के सेवन से बचें।